आज फिर से सारी लड़कियों के ऊपर पानी डाला जाएगा। तो चलिए बिना किसी देरी के इस गेम को स्टार्ट करते हैं। चलो बताओ लेफ्ट या राइट? राइट। ये लो ठीक। अरे तेरी बहन की, इससे तो सीधा मेरे मुंह पर ही पानी आएगा। अरे साला कब पानी खत्म होगा? धीरे धीरे गिरते ही जा रहा है। इसकी माँ की आँख, मुझे तो सांस लेने में नहीं हो रहा था। बताओ लेफ्ट वाला या राइट वाला? लेफ्ट वाला। ये लो तुम्हारा छाता। अरे तेरी बहन की, इतना छोटा छाता, इससे तो मेरा सर भी नहीं ढकेगा। साला इतना ठंडा है, मुझे अब नहाना पड़ेगा। क्या फायदा ऐसा छाता का? चलो बताओ लेफ्ट या राइट? लेफ्ट वाला। ये लो तुम्हारा हथियार। इसकी माँ की आँख, इससे मैं कैसे बचूं? हट तेरी बहन की, मेरा पूरा मेकअप खराब हो गया। चलो बताओ लेफ्ट या राइट? ये लो बाल्टी और बचो। अरे वाह, इससे तो मेरा मेकअप आराम से बच जाएगा। अरे पागल, ये तुमने क्या कर दिया? तुमको बाल्टी सीधा रखना चाहिए था। अरे यार, मेकअप को बचाने के चक्कर में कपड़ा भिंगा लिए। चलो बताओ लेफ्ट या राइट वाला? राइट वाला। ये लो मच्छरदानी। अरे यार मच्छरदानी से मैं कैसे बचूं? छोड़ो यार, भीज ही जाता हूँ। हटो यार, मुझे मच्छरदानी लेकर घर जाने दो।